ये चेक करो, एयर फिल्टर वगैरह हो गया इसका। ये देखो आगे के ब्रेक पैड, पीछे के ब्रेक शूज आगे, और मेन सबसे ज्यादा मेन चीज है टाइमिंग चेंज। टाइमिंग चेंज भाई, स्पार्क प्लग इवन नहीं है। अब मैं आपको आवाज सुनाता हूँ जैसे कैसे आवाज आ रही है। ये देखो यहाँ से ना काफी टिक टिक की आवाज आती है, आपको आवाज आ रही होगी, टिक टिक की आवाज काफी आती है इसमें से ना। तो वो जो आवाज इंजन फ्लशिंग के लिए हम यूज कर रहे हैं ये मोटव्यूल का, ये चेक करो प्राइस आवाज आ रही है। आवाज चेक करो, मैं आपको सुनाता हूँ। ये देखो ऐसी आवाज आ रही है, माइक ज्यादा आपको आवाज आ रही है। गंदे कितना गंद निकलेगा यहाँ से, ये देखो गंद कितना ये, और ये नीचे वाला सब इसके साफ करेंगे प्रॉपर्ली। उसके बाद हमें भाई मिले थे, ये देखो जो हमें फॉलो करते हैं हमारे इंस्टाग्राम पे, बहुत खुशी होती है पैसे पा दिए। देखो ये है इसका टाइमिंग चेन, कुछ अराउंड आता है हमारे प्राइस। ये देखो आप देख सकते हो मिटा हुआ है, अभी पार्ट नंबर भी ओरिजिनल है। तो मैं ये डिफरेंस है, देखो ये पुराने वाला है, ये नया वाला है, कितना डिफरेंस है खुद चेक करो। तो गाइस अपने स्कूटर के लिए हम यूज़ कर रहे हैं फुल्ली सिंथेटिक वाला मॉड्यूल 700 इसको, मतलब जो हमने एग्जॉस्ट लगवाया है ना उसके लिए काफ़ी बैटरी रहता है ये, आप चला सकते हो इसे 20। तो गाइस अब मोमेंट ऑफ ट्रुथ, आप सुनेंगे साउंड। ये देखो साउंड जो टिक टिक की, रुक जा भाई, रुक जा, जो टिक टिक की वॉइस ना, एवरीवन वेलकम टू न्यू एसके ब्लॉग। तो आज के ब्लॉग कुछ थोड़ा बहुत खास नहीं होने वाला है और रहने वाला है सर्विस के ऊपर। जैसे कि हम अपनी डेली राइड्स करते हैं तो हमें अपनी स्कूटी को या बाइक को भी मेंटेन करके रखना चाहिए, तो आज का ब्लॉग उसी के ऊपर रहने वाला है। तो मैं सामान लेके आ चुका हूँ सर्विस सेंटर से। ये चेक करो, एयर फिल्टर वगैरह हो गया इसका। ये देखो आगे के ब्रेक पैड, पीछे के ब्रेक शूज आगे, और मेन सबसे ज्यादा मेन चीज है टाइमिंग चेंज। टाइमिंग चेंज भाई, स्पार्क प्लग इवन ये भी चेंज करना है। ये देखो टाइमिंग चेंज भी लेके आया हूँ मैं। इसकी इंजन से जो आवाज नोज आती है ना किट, उसका सोल्यूशन भी यही है। तो सारा सामान मैंने जेन्युइनली पार्ट खरीद लिया है। अब हम सर्विस सेंटर जाएंगे या तो किसी बाहर लोकल शॉप से करा लेंगे, पहले सर्विस सेंटर ट्राई करेंगे। अब मैं आपको आवाज सुनाता हूँ जैसे कैसे आवाज आ रही है। ये देखो यहाँ से ना काफी टिक टिक की आवाज आती है, आपको आवाज आ रही होगी, टिक टिक की आवाज काफी आती है इसमें से ना। तो वो जो आवाज है वो है टाइमिंग चेंज की। तो हर 25,000 किलोमीटर में टाइमिंग चेंज कराना होता है स्कूटी का। तो इसमें मेनली आज सर्विस कराएंगे, थोड़ा बॉडी क्लीन कराएंगे। इसका जो एक इस साइड का क्लच है, हमने पिछली सर्विस में ये पूरा अंदर का सारा पार्ट चेंज किया था, इसकी सर्विस कराएंगे। और उसके बाद इसका टाइमिंग चेन भी चेंज कराएंगे, और थोड़ा बहुत इसमें मतलब लुब्रिकेशन भी कराएंगे ताकि इसका परफॉर्मेंस अच्छा रहे। तो चलते हैं सर्विस सेंटर, चलते हैं और इसका देखते क्या कॉस्टिंग पड़ता है। आपको पूरा प्रॉपर व्लॉग बनाऊंगा सर्विस के ऊपर। ये अभी मेरी गाड़ी चल चुकी है, लगभग चल चुकी है। ये देखो अभी कम से कम दिखेगा आपको 56,853 इतना किलोमीटर ये चल चुका है अभी तक इतना चल चुका है। ये मेजर सर्विस होने वाली है। A few moments later. अभी हम आ चुके हैं जॉर्ज बाइक शॉप पे। अभी सर्विस सेंटर नहीं गए, हम डायरेक्ट लिए हैं। रीजंस क्या ये कि सर्विस सेंटर में काफ़ी कॉस्टली पड़ता है, जो लेबर चार्जेस होते हैं काम सेम होता है। तो यहाँ पर हमारे एक भाई जिससे हमने पहले भी सर्विस कराई है अपनी स्कूटी की, तो भी स्कूटी अंदर लग चुकी है, काफ़ी गाड़ी खड़ी है यहाँ पर। ये देखो ये शॉप है कुछ ऐसा है। तो यहाँ पर हम सारा काम शुरू करेंगे अपना। तो मेजर सर्विस यही रहेगा, पहले सब कुछ चेंज होगा, फिर इसका इसकी क्लच की सर्विस, इसमें पहले टाइमिंग चेंज कराएंगे हम। इसकी काफ़ी आवाज़ आ रही थी, काफ़ी लोग कहते हैं कि आपकी इंजन से काफ़ी आवाज़ आ रहा है। जो वो आवाज़ है टाइमिंग चेंज की, उसे चेंज करा के देंगे, फर्क पड़ता ही नहीं पड़ता। उसके बाद आगे शुरू करेंगे। लेट्स गाइस इंजन फ्लशिंग के लिए हम यूज़ कर रहे हैं ये मोटव्यूल का, ये चेक करो प्राइस कुछ ये रहा इसका। तो इसको यूज़ करेंगे हम इंजन फ्लशिंग के लिए, ताकि प्रॉपर्ली जितने भी 10 पार्टिकल होते हैं इंजन के सारे एक साथ निकल जाए। तो उसके लिए हम इसको यूज़ करेंगे, इसको इंस्टॉल करेंगे, पहले डालेंगे इसको। ले डाल चल। तो इसको जानते होंगे आप कई सारे लोग, जो मतलब बेसिकली सारे जितने भी मेरे मैकेनिक काम है ये भाई करता है, मूसा भाई। अभी तो थोड़ा गोरा हो गया, पहले तो ज्यादा ही क्या बताऊं, नो कमेंट्स। तो पहले डाला जा रहा है अंदर, आप भी डाल सकते हैं, आपको डालना चाहिए। ये लो पूरा जाता ना ये तो एटलीस्ट 15 मिनट तो उसको ऐसे स्टार्ट रहने देना। देखिए जैसे मैं रहने दे रहा हूँ, अभी स्टार्ट हो रखा है। इंजन से काफी साउंड आ रहा है आपको, वही साउंड को ठीक करना है हमने। तो लेट्स ऐसे स्टार्ट रहने देते मैक्सिमम 15 मिनट। तो आपको आगे मिलता हूँ। उसके बाद हम ऊपर का सामान खोलेंगे, आपको अंदर का दिखाएंगे पार्ट्स, क्या क्या चेंज होगा, क्या क्या चेंज होगा, पूरा प्रॉपर दिखाऊंगा इस वीडियो में। A few moments later. टोटली ऐसी इनबॉक्स हो चुकी है, खुल चुकी है। आवाज देखो कैसी गंदी आवाज आ रही है। आवाज चेक करो, मैं आपको सुनाता हूँ। ये देखो ऐसी आवाज आ रही है, माइक ज्यादा आपको आवाज आ रही है। ये मेनली बेसिकली जो टाइमिंग की आवाज आती है, तो एक बार चेंज करा लोगे ना आप, ठीक हो जाएगा ये। तो हम सब कुछ लाए सामान ओरिजिनल, इसका पार्ट्स मैंने उस पर रखा हुआ है। तो वो चेंज कराएंगे, इसका साउंड सुनेंगे इसका क्या साउंड आता है, ठीक है। अभी मैं आपको रिव्यू देता हूँ इसका। देखो ये चेक करो भाई, मैकेनिक साहब ये है। तो मतलब
इसका क्या हो रखा है बेसिकली जो आवाज आ रही थी? बाकी लोग इसकी आवाज आ रही थी इसकी टाइम इंजन की। ये देखो टाइम इंजन पूरी लूज हो रखी है, देखो पूरी खत्म हो रखी है। टाइम इंजन डाल लेंगे अब हम इसकी। हाँ, और पता है मैं यहाँ इस सर्विस सेंटर लेके गया था, पता क्या कह रहे थे? कह रहे इसका पिस्टन होएगा पूरा, इसका इंजन खुलेगा। नहीं नहीं, इसके पिस्टन विस्टन में कुछ नहीं है। इसकी टाइम इंजन की साउंड थी, अब हम वो टाइम इंजन अभी ओरिजिनल डाल के इसकी क्लियर कर दे हैं। हाँ। सारी कुछ साउंड सारी बंद हो जाएगी। बाकी अगर जो हमें हमारे पास काम कराना तो ये 21 सेक्टर जावेद बाइक पॉइंट, जावेद बाइकर शॉप पॉइंट है नंबर अपना, ठीक है। तो मैं एक बार गया, मतलब मेरे को पहले भी इशू आया था, तो उन्होंने पहले भी मेरे को यही कहा था कि इसका पूरा वो होगा, मतलब पिस्टन चेंज होगा वगैरह सब। तो मैंने उनको फोर्सफुली ना टाइमिंग चेंज कराया, तब भी ठीक हो गया था। तो हमेशा यही करते हैं ये लोग ना कि अगर सर्विस सेंटर जाओगे ना तो फोर्सफुली वो लोग अगर नॉइस आएगी ना तो एक ही चीज बोलेंगे इंजन होगा आपका। तो एक बार आप बाहर से दिखवा लो अपनी स्कूटी बाइक को ना, ताकि आपको प्रॉपर पता लग जाए उस चीज का। तो अभी मैं यहाँ से काम करा रहा हूँ, उसके बाद देखते हैं साउंड आता नहीं आता, उसके बाद प्रॉपर फिटिंग करके दिखाता हूँ मैं आपको। ओके, हमें भाई मिले थे, ये देखो जो हमें फॉलो करते हैं हमारे इंस्टाग्राम पे। बहुत खुशी होती है जब ऐसे भाई लोग मिलते ना। मैं तो मेरे हमारे आरन भाई काम कराना है था, अपनी स्कूटी काम कराना है था, भाई हम मिल गए थे। मैंने पहचान ली कि भाई वैसे ही भाई है। तो आगे बाकी वहाँ से हमारा इंजन भी खुलेगा, उसकी सर्विस करानी है हमें प्रॉपर। इसकी तो बेसिकली मेन सबसे ज्यादा ना, स्कूटी ले रहे हो आप तो, या कोई भी मतलब अगर आपका स्कूटर है तो इसकी सर्विस कराओ। पिकअप चाहिए आपको, इसकी सर्विस कराओ, थोड़ा थोड़ी की कराओ, ठीक है। बस आपकी स्कूटी ऐसी स्मूथ होगी ना राइड पे, दिक्कत नहीं आएगी आपको। बेसिकली ये चीज बाइक रेड कलर लाल परी मस्त है यार, सेक्सी। तो अपना क्लच भी खुल रहा है साइड में, पूरा रोलर्स वगैरह जिसमें देखो, इसमें तो परफॉर्मेंस रोल्स लगे हुए, ये देखो। इसको भी पूरा क्लीन करेंगे, इसको भी पूरा प्रो से क्लीन करके लगाएंगे प्रॉपर तरीके से, आज की परफॉर्मेंस बढ़ाएंगे स्कूटी का। तो बेसिकली 4-5 दिन से मैं सोच रहा था कि काम कराऊं, काम बहुत डिले हो रहा था इस चीज का, तो काफी रिग्रेट है। तो करेंगे इसको पूरा सर्विस, खोलेंगे इसको पूरा प्रॉपर काम कराएंगे। लेट्स स्टार्ट। टाइमिंग चेन पुरानी वाली निकाली, क्या हाल हो रखा है इसका बताओ भाई। पूरी ये देखो, ये पूरी वो कट गई है अंदर से। पहले ये बताओ कि स्कूटर में टाइमिंग चेन कितने हजार में कराना चाहिए? जैसे 25,000 मैंने सुना है करानी हर 25 से। नहीं ऐसा कुछ नहीं है, 25,000 में ये पार्ट वैसे होते हैं जो चलने के ऊपर होते हैं कि किस हिसाब से गाड़ी चल रही है उस हिसाब से खराब होती है पार्ट। ओके ओके। हाँ, अब ये टाइम इंजन की इसकी कड़ियाँ बहुत सी जाम हो गई है, देखो देख सकते हैं पूरी सीधी नहीं हो रही। ओके, ये उसके वजह से खराब है। तो जो नॉइस की जो मेनली तो नॉइस की किटकिट की आवाज आ रही थी वो इसी की वजह से आती है। अगर आपकी स्कूटी में कैसी किटकिट की आवाज आती है, शोरूम वाले कहते हैं कि इंजन खुलेगा, तो वो चीज़ मत करना है। पहले किसी मैकेनिक है, ये तो मेरा पर्सनल दोस्त था, मतलब ऐसा नहीं है कि इसने झूठ बोला, इससे मैंने पहले भी काम कराया। अब किसी से पता कर सकते हो, फालतू में आपको 10 से 11,000 लगाने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है गाइस। पहले आप ये आप कितने में, यहाँ मैक्सिमम 300-400 में हो जाएगा। चेन 300 रुपये की पड़ी है मेरे को, इतने में एक कोर्स ले लेगा, इतने में हो जाएगा। तो सबसे पहले आप यही किया करो कि हर बार आपको पैसे लगाने की जरूरत नहीं पड़ती, इंजन का काम हर बार नहीं आता इतना, मेरी स्कूटी में तो खासकर, ठीक है। तो ये आपका छोटा सा अपडेट था, आप चेक कर लेना। बाकी अब इसका ओरिजिनल आपको मैं दिखाता हूँ जो मैं सामान लाया हूँ उसके साथ। ये देखो, ये है इसका टाइम इंजन, कुछ अराउंड आता है हमारे प्राइजेस, देखो आप देख सकते हो, मिटा हुआ है अभी। पार्ट नंबर भी ओरिजिनल है, तो मैंने सारा कुछ ओरिजिनल बाई किया हुआ है और इनसे काम करता हूँ। ये लो भाई, इसे लगाओ। चलो शुरू करते हैं इसको लगाना। बाकी इसको लगाने के बाद साउंड सुनाएंगे, कैसे साउंड आती है। काफ़ी किटकिट की साउंड आती है, वो साउंड बंद होता है। पिक्चर भी काफ़ी किटकिट की साउंड आती है, उसकी वजह से बंद हुई है। तो बाकी इसको सेटिंग करने का भी एक तरीका होता है जो कि सिर्फ मैकेनिक को ही आता है, तो आप उनसे कराना, किसी ऐसी बंदे से मत कराना जो डायरेक्टली फिट कर दे। तो सेटिंग करने का एक प्रॉपर तरीका होता है। नई चेन कितनी स्मूथ है, ये देखो, बिल्कुल पूरी स्मूथ है। और ये देखो, ये पूरी कच्चर कचर कर रही है, ये पूरी जाम हो रखी है, ये पूरी जाम हो रखी है। कड़ी जहाँ को मोड़ ले मुड़ जा रही है। बेसिकली ये कि 25,000 से 30,000 की अगर आपकी गाड़ी चल गई है, आपकी नॉइस आ रही है, तो एक बार टाइमिंग चेंज करके देख लो, जो टाइम होता है टाइमिंग चेंज कराने का, ठीक है। ओके, तो कर लेना। स्पार्क प्लग भी निकाल रहे हैं, हालत दिखती कैसे से स्पार्क प्लग की। हमने नया स्पार्क प्लग लिया है। हमने एक इरेडियम स्पार्क प्लग सोचा था, बट जहाँ से हम लेने गए थे वहाँ पर आउट ऑफ स्टॉक था, तो हम ले नहीं पाए। तो अभी TVS का जेन्युइन स्पार्क प्लग आता है, हम वो डालेंगे इसके अंदर। पहले पुरानी वाली की हालत देखते कैसी है, चेंज नहीं किया काफ़ी। लास्ट टाइम जब इंजन सीज हुआ था तभी चेंज किया था, काफ़ी मतलब बहुत हो गया, तो यही से कराया था हमने लास्ट टाइम में काम। चेक करते हैं कैसे है इसका, निकालना था। ये भी इसके ओ यार, जो पेंट गिरा था मेरे डिक्की में, पेंट ना यहाँ तक चला गया। देखो स्पार्क प्लग की हालत भी कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं है इसकी। देखो टिप, देखो इसका टिप काफ़ी रस्ट हो गया है, तो इसको भी चेंज कर देंगे आज हम। इसको TVS का जेन्युइन स्पार्क प्लग, ये कुछ कॉस्ट करता है हमें अराउंड, ये देख लो आप कुछ इतना कॉस्ट करता है। तो ये डालेंगे इसकी जगह पे, तो ये डालेंगे। ये स्पार्क प्लग भी चेंज होगा इसका। तो अब इसका एयर फिल्टर वगैरह पहले वो क्लीन होगा सब कुछ प्रॉपर्ली, तब इसका परफॉर्मेंस भी थोड़ा अपग्रेड होगा, बढ़ेगा शायद मेरे ख्याल से। तो बढ़ना चाहिए क्योंकि चेंज कर रहे हैं हम लोग इसको। तो गाइस अभी इसकी मेन पैकिंग आई थी भाई, देखो इससे मिलो, ये तो जानते हो यार, फेमस ग्राजिया स्कूटर वाले भैया। तो इसका ये पैकिंग आई है, इसके पैकिंग लगानी ये लग जाएगा ना, ये वैसे है तो ओरिजिनल ये भी नहीं है, ठीक है ना। बल्कि काम बाकी अपना ये देखो, एक खुला पड़ा, ये भी होना है अभी, ये भी होना है, ये बाकी चापा सेट होना है बाकी। ये इधर देखो, विली बॉय, विली किंग, ये हमारे आरन भाई में विली मारता है भाई, हमारी इतना खतरनाक मारता है कि 2 बार इंजन हो चुका है भाई का। भाई क्या ही विली मारते भाई, मतलब ऐसा क्या ले जाते हो क्या वो 80 डिग्री जाता है, पूरा 80 डिग्री जाता है, गांड में घुमाता है।
तो चल रही है। अब तुमने इसका काम करा है टाइमिंग चेंज करना, तो इसको भी जरूर चेंज करा लेना। इसकी वजह से ना सीलेंट होती है। कहाँ की अपनी सीलेंट का है वो, ये कुछ ऐसा होता है तो उसको दोबारा लगा लेगा पैक करके, ठीक है। इसको जरूर से याद से लगा लेना। और इसका गाइस हम चेंबर साफ करेंगे WD-40 से। ये देखो यार, इससे पूरा प्रॉपर ना है हमारे क्या से गंद, कितना गंद निकलेगा यहाँ से। ये देखो गंद कितना है। ये और ये जो नीचे वाला सब इसके साफ करेंगे प्रॉपरली। उसके बाद पेट्रोल से जो उसका मेन, ये इस चीज को मत करना साफ ना आप, ये जो चीज है ना, इसको आप पेट्रोल से ही साफ करना है, चिकनाहट आ जाएगी वरना। बाकी चेंबर के अंदर गंद तो हम उसे साफ करेंगे। बाकी पेट्रोल निकलना हमारा इतना अभी का काम। बाकी ये पैक करने वाला है, ये सीलन पैक हो चुका है। बाकी इसके बाद टोटल बॉडी क्लीन होगी। आगे के ब्रेक शू भी चेंज होंगे इसके। इसका खत्म। पेट्रोल रेडी, सामान रेडी, तसला भी रेडी। अब पूरा क्लीन करेंगे, उसके बाद लगाएंगे इसमें या चमके। फिल्टर लगा रहे हैं हम अब जेन्युइन ओरिजिनल कंपनी वाला। तो इन्होंने BMC का तो दिया नहीं, इनसे लाया गया तो गया नहीं। इन लोगों से BMC का मंगाया था, ऑर्डर किया था। कद्दू आ रहा है मेरा भाई को, ये लेना पड़ रहा है। BMC का मंगाया था, चला देगा, लगवा दीजिए। चलो तो हम अपडेट कर रहे हैं अपना ब्रेक शू आगे के, जो कि हम चेंज करना काफी खराब हो गया था। तो इसका भी सर्विस कराएंगे, ब्रेक शू निकाल के आगे का। और पीछे का ब्रेक शू भी हमने कंपनी से मंगवाया ये रहा। इसको भी हम पीछे इंस्टॉल कराएंगे, आगे इंस्टॉल कराएंगे। बाकी जो पीछे के ब्रेक के रिगार्डिंग कुछ अपडेट आने वाले हैं, तगड़ा सा अपडेट, आप स्टे ट्यून्ड रहना। बाकी हम अभी अब फिलहाल के लिए अभी ये दोनों डालेंगे इसमें, ताकि ब्रेकिंग अच्छी हो जाए इसकी दोबारा से। काफी पुराना हो गया था नहीं, तो इसको चेंज करें। तो यूज्ड काफ़ी किस चुके थे, काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस थी, मतलब ओरिजिनल है इसीलिए। तो आप इसमें WD-40 मार के थोड़ा से क्लीन कर रहे हैं, ताकि प्रॉपर्ली काम वर्क करे। ये WD-40 आप ही क्लीन कराएंगे जरूर इसको, जब भी निकालो एक दो बार ना। बाकी नया वाला है तो ये रहा अपने पास, ये रहा। अब नया वाला खोल के दिखाता हूँ कैसे इसकी कंडीशन। ये डिफरेंस है, देखो ये पुराने वाला है, ये नया वाला है, कितना डिफरेंस है खुद चेक करो। तो अब इसमें डालेंगे, थोड़ा परफॉर्मेंस भी अपग्रेड होगा इसका पूरा होके अच्छे से। ये चेक मारो, वैसे बता। अब आपको शौकीन चीज़ दिखाता हूँ, दिखाऊँ जैसे ये खुलेगा। इसके अंदर कुछ ब्रेक सिस्टम ही नहीं है, देखो पूरा खाली पड़ा। नो ब्रेक्स अवेलेबल है, बिना ब्रेक के चला था आपका भाई। इसमें अब लगाएंगे ब्रेक शू। तो आप भी इसी से साफ कराना है अपनी स्कूटी का ना ब्रेक्स, ताकि इंप्रूव हो। इसमें देखो ये देखो, ये भी काफ़ी खराब हो रखा है, ये ना खराब हो रखा है इससे। इसके लिए इसमें काफ़ी बड़ा अपडेट आने वाला है इसी बैक ब्रेक की रिगार्डिंग। तो स्टे ट्यून्ड रहना, इसमें हम क्या करने वाले हैं। जंग निकल रहा है सारा, ऐसे जंग निकलता है पूरा, नीचे ये देखो ऐसे रस्टिंग। तो WD-40 जरूर यूज़ कीजिए जब भी आप सर्विस करा रहे हैं ना अपनी गाड़ी में, इसको जरूर यूज़ कीजिए। मेरा ये रिकमेंडेशन है आपके लिए, ठीक है। बाकी क्लीन करा रहे हैं इसको, चेक मारो प्रॉपर्ली क्लीन करा के। अब ब्रेक शू भी लाए हम, ऐसा नहीं है, कंपनी के ब्रेक शू है ओरिजिनल। पिछली बार इन भाई के बहनों ने कुछ लो क्वालिटी का डाल दिया था, मेरे को इशू आया था, तो अब कंपनी के डालो जेन्युइन। A few moments later. तो गाइस अपने स्कूटर के लिए हम यूज़ कर रहे हैं फुल्ली सिंथेटिक वाला मॉड्यूल 700। इसको मतलब जो हमने एग्जॉस्ट लगवाया ना, उसके लिए काफ़ी बैटरी रहता है। ये आप चला सकते हो इसे 20 से 25 हज़ार तक भी आराम से, अगर चलाओगे कोई इशू नहीं आता। मैं ये यूज़ करता हूँ हर बार। ये इसका कॉस्ट पड़ता है 900 समथिंग का कॉस्ट पड़ता है, इतनी की एक बार में पूरी सर्विस जाती है, इसका कॉस्ट पड़ता है बस। काफ़ी यूज़फुल है, तो आप इसे भी यूज़ कर सकते हैं। अभी हम ये वाला इंस्टॉल करा रहे हैं इसके अंदर, ओके। तो लेट्स गो, ये फाइनल है। इसके बाद हम स्टार्ट करके दिखाएंगे गाड़ी। जो नॉइस आ रही थी वो नॉइस नहीं आ रही है, नहीं आ रही, वो चेक करेंगे। मोमेंट ऑफ ट्रुथ है कि नॉइस आ रही कि नहीं आ रही गाड़ी में, ठीक है। तो गाइस अब मोमेंट ऑफ ट्रुथ, आप सुनेंगे साउंड। ये देखो साउंड, जो टिक टिक टिक, अबे रुक जा भाई, रुक जा। जो टिक टिक की वॉइस थी ना पूरी खत्म हो गई है। और एग्जॉस्ट क्या होती है भी काफी अच्छी आ रही है। वो रैप करियो रैप, बस काफी अच्छी, बस। तो बस यही था आज का व्लॉग, फुल सर्विस विद टाइमिंग चेंज हम चेंज करा रही है। जो कह रहे थे काफी लोग कमेंट कर रहे थे ना कि इंजन आपका खराब हो गया, इंजन वो सिर्फ एक टाइमिंग चेंज की वजह से हुआ, जो कि हमने भी ठीक कर दिया इसमें। बाकी अगर कोई काम होगा तो हम बता देंगे आपको। बाकी आज का व्लॉग यही खत्म करते हैं हमारे मैकेनिक भाई मूसा जी के साथ। मूसा भाई क्या करना चाहेंगे आप कुछ हमारे भाइयों को? अगर तो किसी को काम कराना हो, मैकेनिक लाइन में काम भी करना हो, तो यहाँ पे आ सकते हैं। जावेद भाई कोई भी किस सेक्टर में किसी को काम सीखना हो, चंडीगढ़ किसी को काम सीखना हो तब भी आ सकते हैं। प्रमोशन हो रही है, प्रमोशन का पूरा काम कंप्लीट हो चुका है। जैसे कि आपको पता था, हमने अपने गाड़ी में मेन टाइमिंग चेंज कराना, जिससे साउंड आ रहा था वो साउंड भी बंद हो चुका है। हमने इसमें क्या क्या कराया है, आगे के डिस्पैच, पीछे के डिस्पैच और
इसमें मेन जो टाइमिंग चेंज है, बाकी सारे लुब्रिकेंट कराया हमने इसमें। कॉस्ट हमें पड़ गया इसका लेबर 2000 के समथिंग लेबर पड़ गया है, बाकी इंजन ऑयल 900 रुपये का पड़ गया था, तो टोटल कॉस्ट हमारा लगभग 3000 का आया है। तो इतना कॉस्ट इसमें पड़ता है। तो आपको मैंने जितना भी इंस्ट्रक्शन दिया तो प्रॉपर फॉलो कर लेना उसके हिसाब से कि आपको स्कूटी में क्या क्या कराना है। हर बार जरूरी नहीं है कि मैकेनिक आज सर्विस सेंटर जाओ मैकेनिक ये बोले कि इंजन को पूरा इंजन कराना पड़ेगा। देखो मेरा 1000 रुपये में हो गया। टिक टिक की साउंड आ रही थी, काफी लोग कहते हैं कि इंजन का साउंड है, पर नहीं, इंजन का साउंड नहीं है, वो है टाइमिंग चेंज का। डिपेंड करता है, इंजन का साउंड भी हो सकता है, पर एक बार आप किसी स्पेशल मैकेनिक को भी दिखा सकते हो उस चीज़ के लिए। तो मेरे ये इन्फॉर्मेटिव ब्लॉग था, तो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर कर देना, बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ऐसी ब्लॉग आपको और भी मिलते रहेंगे। बाय, लव यू।